मकान बनवाना है, तो आपको कोई अनुमान नहीं है कि किस प्रकार मकान बनाना है, तो आपने किसी सिविल कॉन्ट्रैक्टर को पकड़ा, ठेकेदार को पकड़ा और उससे बोला कि हमें 20 लाख रुपए में एक मकान चाहिए, 1 साल के अंदर चाहिए। उन्होंने बोला ठीक है सर, हो जाएगा कंप्लीट। अब उसकी जिम्मेदारी है कि वो आपको मकान कंप्लीट करके देगा आपके ज़मीन पर 1 साल के अंदर। निश्चित अवधि उसने ली है और निश्चित अमाउंट लिया है, उसी में उसको अपना भी बचाना है, उसी में आपको A1 क्वालिटी का काम भी देना है। और जब कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है तो यहाँ पर कई बार